भभूत। जैसे ही तुम्हारे ऊपर गिरेगा तुरंत उसके मुंह पे फूंक देना, वो बेहोश हो जाएगा। फिर डॉक्टर को बुलवा के सुई लगा देना। तथास्तु। हेलो डॉक्टर साहब, इस बार पूरा सिस्टम रेडी है, आप जल्दी से अमेरिकन सुई ले आइए बस। अबे कंपाउंडर जल्दी सुई दे। अबे साले। अरे यार डॉक्टर साहब वहाँ कहाँ पहुँच गए यार, सुई लगाओ जल्दी, किसी तरह से तो बेहोश किए हैं। अरे डॉक्टर साहब कहाँ चले गए? अरे यार इतना बढ़िया सुई लगाने का मौका मिला था तो साला डॉक्टर ही मारा जा रहा है। कंपाउंडर एक काम कर, सुई तू लगा। भगवान क्या जुल्म है।